R12 गैस का यहाँ पे कंप्रेसर लगा हुआ है और ये गैस चोकिंग कर रहा था। इसका फ़िल्टर हम अभी यहाँ से निकाल दिए हैं। ये चोक कर रहा था। इसके जगह पे हम हाइड्रोकार्बन गैस डालने जा रहे हैं। फ़िलहाल अभी लाइट कटी हुई है। लाइट आने के बाद हम इस पे काम शुरू कर देंगे। दोस्तों, कहीं पर भी R12 गैस अगर हो तो उसको हम एक्सचेंज करके वहाँ पे हाइड्रोकार्बन गैस आसानी से डाल सकते हैं, जिसमें कोई भी समस्या परेशानी नहीं है। ये रिप्लेसमेंट गैस है, इसको अच्छी तरह से हम यूज कर सकते हैं इसमें।